डियर फ्रेंड्स, हमेशा की तरह आज भी मैंने आप लोगों के लिए और एक नया हिंदी इंपॉर्टेंट प्रोग्रामिंग ट्यूटोरियल लेके आप लोगों को सामने हाजिर हो गया है। तो डियर फ्रेंड्स, आज मैंने आप लोगों को दिखाने वाला ट्रॉपिकल GT856D इस मॉडल सिंगल नीडल जिगजैग 4 स्टेज स्विंग मशीन का पैनल बोर्ड से हार्ड प्रोग्राम आप लोगों को दिखाने वाला। तो डियर फ्रेंड्स, इस सिंगल नीडल जिगजैग स्विंग मशीन का कैसे आप लोग डिजाइन सेंस कर सकते हैं और डिजाइन को आप लोग कैसे लेंथ मोटा कर सकते हैं और इस स्विंग को आप लोग कैसे ज़्यादा स्टिच कर सकते हैं और पतला भी कर सकते हैं। और इस मशीन का जो इंटरनल प्रोग्राम रहते हैं मेमोरी स्विच 1, इधर से आप लोग स्पीड बढ़ा सकते हैं, कमा सकते हैं, फास्ट बैक स्टिच का स्पीड, इंटरनल जो प्रोग्राम रहते हैं A to Z फुल प्रोग्राम मैंने आज आप लोगों को इस वीडियो में मैं दिखा दूँगा। तो मैं सजेस्ट करूंगा मेरा वीडियो शुरू से आखिर तक ध्यान से देखने के लिए, तो आप लोगों को इस मशीन का प्रोग्राम में कुछ तकलीफ नहीं आएगा। तो डियर फ्रेंड्स, शुरूते हम लोग इस मशीन का जो नंबर 1 जो प्रोग्राम, इस प्रोग्राम मैंने जब भी लाइट जलाया था, बटन प्रेस किया था, तो फिर हम लोग इस मशीन का सिंगल नीडल लॉक स्टिच स्विंग मशीन का तरफ सीधा चल रहा है। जब हम लोग 2 नंबर प्रोग्राम यूज़ कर रहा हूँ, 2 नंबर बटन प्रेस किया, तब हम लोगों को इस मशीन का 2 नीडल मतलब एक नीडल ही जिगजैग 2 नीडल जिगजैग मशीन का सिलाई हो रहा है। जब भी हम लोग इस मशीन का 3 स्टेप जिगजैग सिलाई कर रहा हूँ, तो फिर हम लोग 3 जो बटन रहते हैं, 3 पैटर्न का बटन हम लोग प्रेस करेगा तो हम लोग को 3 नीडल जिगजैग इस मशीन में रन करेगा। और 4 नंबर का जो प्रोग्राम, इस 4 नंबर का प्रोग्राम हम लोग प्रेस करेगा तो हम लोग को इस मशीन का 4 स्टेप जिगजैग स्विंग मशीन का रन करेगा और इस मशीन में 4 स्टेप जिगजैग चलते रहेगा। तो ऐसा करके हम लोगों को 8 तक हम लोगों को इस मशीन में डिज़ाइन दिया हुआ है। 8 डिज़ाइन हम लोग देख के फिर आप लोगों को इस डिज़ाइन को आप लोग कैसे कस्टमाइजिंग कर सकते हैं, मैंने आज आप लोगों को दिखाने वाला कैसे आप लोग इस डिज़ाइन को कस्टमाइजिंग कर सकते हैं अपना मर्जी से, मैं आप लोगों को दिखाने वाला। तो डियर फ्रेंड्स, 4 नंबर का बाद जब भी हम लोग 5 नंबर बटन प्रेस किया तो फिर हम लोगों को दूसरे अलग डिज़ाइन आ गया हमारे सामने। जैसे इस डिज़ाइन आप लोग चाहे तो लेफ्ट और राइट साइड में भी कर सकते हैं और अपना मर्जी से आप लोग डिजाइन बना के भी इस मशीन में यूज़ कर सकते हैं USB पोर्ट से। तो डियर फ्रेंड्स, अभी हम लोग 5 नंबर जो प्रोग्राम, इस 5 नंबर प्रोग्राम का डिज़ाइन देखूंगा, आप लोगों को दिखाऊंगा। देखने के बाद फिर इस मशीन में जो जो प्रोग्राम हम लोगों को डिफ़ॉल्ट में दिया हुआ है इस मशीन में, इस प्रोग्राम आप लोगों को देखा कि फिर आप लोगों को इस मशीन का जो कस्टमाइजिंग करना पड़ता है आप लोगों को, इस कस्टमाइजिंग करके मैं आप लोगों को दिखाने वाला। तो डियर फ्रेंड्स, अभी मैंने एक एक करके हर डिज़ाइन आप लोगों को दिखा रहा हूँ। 7 नंबर जो डिज़ाइन, इस 7 नंबर का बटन प्रेस करेगा, इधर डिफॉल्टली एक प्रोग्राम हम लोगों को सामने दे चुका है कंपनी। आप लोग चाहे तो अपना मर्जी से भी इसमें डिज़ाइन अंदर घुसा के आप लोग मशीन चला सकते हैं। इसलिए हम लोगों को कंप्यूटर से डिज़ाइन बना के फिर USB पोर्ट से इनपुट करना पड़ेगा। तो डियर फ्रेंड्स, अभी हम लोग 7 नंबर का बाद फिर 8 नंबर जो बटन रहते हैं, इस 8 नंबर बटन प्रेस किया। 8 नंबर बटन प्रेस करने के बाद हम लोगों को सामने डिज़ाइन चेंज हो जाएगा। जब भी लेफ्ट साइड में था इस डिज़ाइन, अभी राइट साइड में आ गया। ऐसा करके हम लोग को इस मशीन में 8 तक डिज़ाइन कंपनी दे चुका है डिफॉल्टली। हम लोग इस डिफॉल्टली जो प्रोग्राम रहती है, इस प्रोग्राम में मैंने आप लोगों को अभी कस्टमाइजिंग करके दिखाऊंगा। तो डियर फ्रेंड्स, अभी आप लोग देख रहे हैं 8 नंबर प्रोग्राम में मेन डिस्प्ले में 4 दे चुका है। जब भी मैंने 2 स्टेप हम लोग चला रहा हूँ, ये 2 स्टेप का अंदर भी मेन डिस्प्ले में भी एक नंबर दे चुका है। इस नंबर हम लोग कम आएगा तो हम लोग इस मशीन का जो लेंथ रहते है, इस लेंथ कम हो जाएगा। जैसा आप लोग देख रहे हैं, मैंने अभी 2 स्टेप जिगजैग करके आप लोगों को दिखा रहा हूँ। अभी हमारा जो मशीन का डिज़ाइन, इस डिज़ाइन हम लोगों को बहुत ही चिकन हो गया, मतलब बहुत ही छोटा हो गया। आप लोग चाहे तो इस डिज़ाइन को मोटा भी कर सकते हैं। मोटा करने के लिए जो प्रोग्राम आप लोगों को मांगता है, इस प्रोग्राम का बटन प्रेस करके फिर मेन डिस्प्ले से आप लोगों को जो नंबर रहते हैं, इस नंबर बढ़ाना पड़ेगा। तो मैंने 6.5 दिया, मतलब 6.5 mm तक हम लोगों को इस डिज़ाइन हम लोगों को आया। ऐसा करके आप लोगों को जो जो प्रोग्राम आप लोगों को मांगता है, इस प्रोग्राम में रख के आप लोग इस डिज़ाइन को छोटा बड़ा कर सकते हैं। अभी आप लोगों को दिखाऊंगा इस मशीन का फर्स्ट बैक स्टिच और लास्ट बैक स्टिच आप लोगों को कैसे सेटिंग करना पड़ेगा। तो लास्ट और फर्स्ट बैक स्टिच करने के लिए इधर जो बटन A बटन और C बटन, A बटन का लाइट जलेगा तो हम लोगों को फर्स्ट बैक स्टिच ऑन हो जाएगा और C बटन प्रेस करेगा तो लास्ट बैक स्टिच ऑन हो जाएगा।
तो हम लोग इस फास्ट बैक स्टिच को कैसे छोटा और बड़ा कर सकते हैं। जब भी हम लोग इस ए बटन प्रेस किया तो हमारे सामने ए बटन का लाइट जल रहा है और बंद हो रहा है। इस टाइम पे हम लोगों को मेन डिस्प्ले से जब हम लोग नंबर बढ़ा दिया उस टाइम पे हम लोगों को इस फास्ट बैक स्टिच का स्टिच ज़्यादा हो जाएगा। फिर हम लोग एस बटन प्रेस करेगा तो हम लोग इस प्रोग्राम सेव हो जाएगा। तो सी बटन जब भी हम लोग लास्ट बैक स्टिच ऑन कर रहा हूँ उस टाइम पे हम लोग मेन डिस्प्ले से भी हम लोग बैक स्टिच का जो पीछे जाता है और सामने आता है, इधर से हम लोग बढ़ा सकते हैं, कमा सकते हैं। और 3 पॉइंट के बाद जब भी डॉट रहते हैं, डॉट के बाद जो नंबर इस नंबर बढ़ाएगा तो हम लोग को लेंथ मोटा रहेगा और कम आएगा तो हम लोग को लेंथ छोटा रहेगा। तो प्रोग्राम सेटिंग करने के बाद फिर हम लोगों को एस बटन प्रेस करके इसको सेव करके देना पड़ेगा। और नीचे वाला जो बटन 2 डिस्प्ले रहते हैं, इस डिस्प्ले से हम लोग स्टिच घना कर सकते हैं और पतला भी कर सकते हैं। तो डियर फ्रेंड्स, अभी हम लोग इस मशीन में स्टिच ज़्यादा घना कर दिया, आप लोग देख रहे हैं। आप लोग चाहे तो अपना मर्जी से कस्टमाइजिंग कर सकते हैं। नीचे वाला जो डिस्प्ले का जो 2 डिस्प्ले दिखाई दे रहा है, ये दोनों डिस्प्ले से आप लोग बढ़ाएगा तो आप लोगों को स्टिच पतला हो जाएगा। अभी आप लोगों को इंटरनल जो मेमोरी स्विच का प्रोग्राम रहते हैं, इस मेमोरी स्विच का प्रोग्राम दिखा रहा हूँ, इसलिए हम लोगों को पी बटन प्रेस करेगा। पी बटन प्रेस करने के बाद नीचे वाला जो डिस्प्ले बाजू वाला लेफ्ट साइड का बाजू में पी रहते हैं और राइट साइड का जो डिस्प्ले इस बाजू में 0-1 रहते हैं। जब भी 0-1 रहेगा उस टाइप हम लोगों को मशीन का मेन स्पीड आ जाएगा। और 2 रखेगा तो हम लोगों को सॉफ्ट जो स्टिच रहते हैं, फर्स्ट टाइम 16 स्टिच आ जाएगा। फिर हम लोग 3 नंबर जो प्रोग्राम 3 नंबर प्रोग्राम में हम लोगों को फास्ट बैक स्टिच का स्पीड मिल जाएगा। और 4 नंबर का जो प्रोग्राम रहते हैं, 4 नंबर का प्रोग्राम का अंदर जो मेन डिस्प्ले में जो नंबर रहते हैं, इस नंबर में हम लोगों को लास्ट बैक स्पीड का स्पीड मिल जाएगा। ऐसा करके आप लोगों को इस मशीन में जो डिफॉल्ट में हम लोगों को हमेशा जो प्रोग्राम मांगता है, इस प्रोग्राम आप लोग सेटिंग कर सकते हैं। ऐसा तरीके से करने के बाद आप लोगों को जरूर एस बटन प्रेस करना पड़ेगा। एस बटन प्रेस करके फिर आप लोगों को पी बटन प्रेस करेगा तो इस मशीन का जो होम पोजीशन इस होम पोजीशन में आ जाएगा। तो फिर आप लोगों को इस मशीन रन करते रहेगा और आप लोग मशीन रन कर सकते हैं। तो डियर फ्रेंड्स, इस मशीन के बारे में आप लोगों को कुछ भी चाहिए तो मेरा वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, मैं आप लोगों को कमेंट का जवाब दे दूँगा। और एक बात बताने के लिए आप लोगों को भूल गया, इस मशीन का लेंथ मोटा करेगा तो आप लोग रोटरी हुक टाइमिंग अच्छा तरीके से होना चाहिए। अगर अच्छा तरीके से नहीं आएगा तो आप लोगों को सिले अच्छा तरीके से नहीं आएगा, क्योंकि हम लोगों को इस मशीन का नीडल बार बटन होल स्विंग मशीन का तरफ लेफ्ट और राइट में गुजरते रहे। जब भी आप लोग इस मशीन का लेंथ मोटा करेगा, आप लोगों को रोटरी हुक टाइमिंग सही नहीं रहेगा तो आप लोगों को सिलाई अच्छा तरीके से नहीं आएगा। इसलिए आप लोग रोटरी हुक टाइमिंग करने के लिए मेरा चैनल में जाके 4 स्टेप जिगजैग स्विंग मशीन का एक प्लेलिस्ट मिल जाएगा, उधर से आप लोग इस वीडियो देख सकते हैं। तो डियर फ्रेंड्स, ऐसा करके आप लोग इस मशीन को कस्टमाइजिंग कर सकते हैं। मेरा वीडियो आप लोगों के पास अच्छा लगा तो जरूर एक लाइक कर दीजिए और आप लोगों को कोई भी कमेंट मेरा वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। और आप लोग मेरा चैनल में नया आए हो तो फिर मेरा चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रख दीजिए और उसके बाजू में जो घंटा आइकन बेल उसको प्रेस करके रख दीजिए। तो फिर आप लोग नेक्स्ट टाइम ऐसा वाला वीडियो अपलोड करने के बाद आप लोगों को मोबाइल और कंप्यूटर में नोटिफिकेशन सबसे मिल जाएगा। ताजी दादा की देखा करूँगा दूसरे एक वीडियो लेके, तब तक आप लोग खुश रहो, अच्छा रहो, अल्लाह हाफिज़।